सारे जेंजी लोग इस 11 साल इंडोनेशियन बच्चे की स्टोरी को लेके बहुत फ्लेक्स कर रहे हैं। एक्चुअली इंडोनेशिया में सेंचुरी से एक बोट रेस होती है जहाँ पर कोई ना कोई बच्चा आगे खड़ा होके अपने बोट वाले लोगों को मोटिवेट करता है। लेकिन ये 11 साल का लड़का जिसका नाम रायन अर्कन डिका है, जब ये बोट पे चढ़ा तो इसने गॉगल्स पहन के अपनी आर्म्स को रोल करके लोगों को फ्लाइंग किसेस देके बहुत स्टाइल मारा और इसकी 20 सेकंड की क्लिप वर्ल्ड में बहुत पॉपुलर होगी, जिसे PSG फुटबॉलर्स, फॉर्मूला 1 ड्राइवर्स और NFL स्टार्स ने कॉपी किया, जिसकी वजह से रियाऊ प्रोविंस ने इसे अपना टूरिज्म एम्बेसडर बना दिया और पूरे 1 लाख रुपए की स्कूल की स्कॉलरशिप दी।